Assalamu alaikum. Members of the class, contractees are the sharks, skates, and rays and rat fishes. These fishes are shown in the diagram. This is the shark, this is the stingray, and this is the rat fish included in subclass Holocephali. They mostly chondrichthyans are carnivores. They feed on meat or scavengers. Scavengers means they feed on dead decaying organic matter, and their habitat is the marine. Mostly they are found in ocean. In addition to their biting mouth parts and paired appendages, chondrichthyans possess placoid scales and a cartilaginous endoskeleton. Because mostly they are carnivorous, so they have biting mouth parts and they have paired appendages in the form of the fins. Chondrichthyans have a specialized type of scales known as the placoid scale, and their skeleton is made up of cartilage. Chondrichthyes means cartilaginous fishes. Their skeleton is made up of cartilage. Now the next subclass included in the class Chondrichthyes is the subclass Elasmobranchae. Subclass Elasmobranchae, Greek elasmos means plate metal, branchia means gills, which include the sharks, skates, and rays. In subclass Elasmobranchae, sharks, skates, and rays are included, and approximately 820 species are included in this subclass. Sharks arose from the early jarred fishes midway through the Devonian period, about 375 million years ago. This is the evolution of the shark. They were evolved from early jarred fishes midway through the Devonian period. Geological time period is divided into different eras, and Devonian period is one of them, about 375 million years ago. The absence of certain feature characteristics of bony fishes. Some characters which are present in bony fishes are absent in the cartilaginous fishes. For example, swim bladder to regulate buoyancy. Buoyancy is the force exerted by the liquid on the body against the weight. Weight is acting toward the center of the gravity, and buoyancy is the force exerting against the weight. A gill cover. Swim bladder is not present in cartilaginous fishes. Gill cover is absent, and a bony skeleton. These three characteristics are present in bony fishes while absent in cartilaginous fishes. Is sometimes interpreted as evidence of primitiveness of elasmobranchs. Primitive means old ya purana. ये जो characteristics हैं इनको sometime ऐसे हम interpret करते हैं कि elasmobranchs जो हैं ये these are the earlier groups of the fishes. This interpretation is mistaken, as these characteristics simply resulted from different adaptations in two groups to similar selection pressures. अब ये कहते हैं कि ये interpretation जो है ये mistaken है. इसकी रीज़न क्या है? क्योंकि जो दो डिफरेंट ग्रुप्स हैं वो अंडर डिफरेंट सिलेक्शन प्रेशर्स थे. अब सिलेक्शन प्रेशर्स क्या हो सकते हैं? एनवायरनमेंट के अंदर कोई भी कॉन्स्ट्रेंट ऐसा हो, फूड हो सकते हैं, कोई एनवायरनमेंटल चेंज हो सकती है, तो डिफरेंट सिलेक्शन प्रेशर्स थे. डिफरेंट किस्म के सिलेक्शन प्रेशर्स हो सकते हैं, और जो दो डिफरेंट ग्रुप्स हैं अब ज़रूरी नहीं है कि उनके ऊपर सिमिलर सिलेक्शन प्रेशर लगे तो उनके अंदर सिमिलर ही चेंजेस आए. सम ऑफ दीज अडेप्टेशंस आर डिस्क्राइब लेटर इन द चैप्टर. टफ स्किन विद अ डर्मल प्लेकॉइड स्केल्स कवर शार्क्स. दिस मोस्टली कम्स इन ऑब्जेक्टिव. शार्क्स हैव डर्मल placoid scales. These scales project posteriorly and give skin a tough sandpaper texture. Up
अगर ना शार्क की स्किन को हाथ लगाएं, अगर आप एंटीरियर से पोस्टीरियर हैंड की मूवमेंट रखते हैं तो आपको टफ टेक्सचर नहीं फील होगा, लेकिन अगर आप पोस्टीरियर से एंटीरियर हैंड मूवमेंट रखोगे अपनी तो उसमें आपको सैंड पेपरी टेक्सचर फील होगा। इनफैक्ट ड्राइड शार्क स्किन हैज़ बीन यूज फॉर सैंड पेपर। कई जगहों पे तो जो शार्क की ड्राई स्किन है उसे सैंड पेपर के तौर पे यूज़ किया जाता है। पोस्टीरियरली पॉइंटेड स्केल्स आल्सो रिड्यूस फ्रिक्शन विद द वाटर एज द शार्क स्विम। अब ये जो स्केल्स हैं एंटीरियरली पॉइंटेड क्यों है, पोस्टीरियरली क्यों हैं, एंटीरियरली क्यों नहीं है, ये वाटर के साथ फ्रिक्शन को या रगड़ को कम करते हैं जैसे शार्क स्विम करती है या तैरती है, क्योंकि अगर फ्रिक्शन ज़्यादा होती है तो एनिमल इजीली मूव नहीं कर सकता। शार्क टीथ्स आर एक्चुअली मॉडिफाइड प्लेकॉइड स्केल्स। द रो ऑफ द टीथ ऑन द आउटर एज ऑफ द जा इज बैक्ड अप बाय द रो ऑफ द टीथ अटैच्ड टू द लिगमेंटस बैंड दैट कवर द जा कार्टिलेज इनसाइड द माउथ। As the outer teeth wear and become useless, newer teeth move into the position from inside the jaw and replace them. अच्छा, अब ये कह रहे हैं कि जो शार्क के टीथ हैं आउटर एज पे उनको लिगमेंटस बैंड के साथ अटैच हैं इनसाइड द माउथ, और जैसे जैसे पुराने टीथ गिरते जाते हैं, यूजलेस होते जाते हैं, उनकी जगह न्यू टीथ उनकी पोजीशन ले लेते हैं। इन यंग शार्क्स दिस रिप्लेसमेंट इज़ रैपिड विद अ रो ऑफ टीथ डिवेलपिंग एवरी 7 to 8 days। ये भी ऑब्जेक्टिव के अंदर पूछा जाता है कि जो शार्क के टीथ हैं वो तकरीबन यंग शार्क्स में 7 to 8 days में रिप्लेस हो जाते हैं। क्राउन्स ऑफ टीथ इन डिफरेंट स्पीशीज में बी अडाप्टेड फॉर शेयरिंग प्रे और फॉर क्रशिंग द शेल्स ऑफ द मोलस्क। अब क्राउन्स जो टीथ के हैं या आउटर मोस्ट जो लेयर है वो मुख्तलिफ स्पीशीज़ में मॉडिफाइड होती है। अब उनका जिस किस्म का फीडिंग हैबिट होगा उस लिहाज से क्राउन की मॉडिफिकेशन होगी। ये देखें 18.10b के अंदर आपको ये दिखा रहे हैं। द टीथ ऑफ द शार्क्स डिवेलप एज मॉडिफाइड प्लेकॉइड स्केल्स, न्यूअर टीथ दैट मूव फ्रॉम द इनसाइड टू आउटसाइड ऑफ द जॉ कंटीन्यूअसली रिप्लेस ओल्डर वन। ये देखें, ये अब बाहर वाली तरफ पे टीथ हैं टूथ इन वियर, ये तोड़ फोड़ का शिकार हो रहे हैं। अब ये जो टीथ हैं इन्होंने जाके इनकी जगह लेनी है और ये न्यू टीथ डिवेलप हो रहे हैं आउटर जॉ पे। अब शार्क्स का साइज़ क्या हो सकता है, 1 मीटर से लेकर तकरीबन 10 मीटर तक हो सकता है। 1 मीटर की स्क्वेलस जो लेबोरेटरी डिसेक्शन स्पेसिमेन हम यूज़ करते हैं, 10 मीटर तक जो है वो बास्किंग शार्क्स और वेल शार्क्स हो सकती हैं। मोस्टली शार्क्स आर प्रेजेंट इन एक्वेरियम टू और मोस्टली इनका ब्लैक कलर होता है। शार्क्स का आप बोनी फिशेस के साथ देख के आपको कैसे पता चलेगा कि आपको कौन सी शार्क है या कौन सी बोनी फिश है, एक तो इसकी स्नाउट एक्सटेंड हुई भी होती है, इसके माउथ के आगे से बोनी फिशेस की ज़्यादातर स्नाउट्स एक्सटेंड नहीं हुई भी होती। दूसरी बात यह है कि इसके गिल्स के ऊपर गिल कवर नहीं होता। द लार्जेस्ट लिविंग शार्क्स आर नॉट प्रीडेटरी बट फिल्टर फीडर्स। हमारे जहन में ये बात आती है कि जी सारी शार्क्स जो हैं प्रीडेटरी हैं, अटैक करती हैं, ऐसा नहीं है, बल्कि जो लार्जेस्ट शार्क्स हैं वो फिल्टर फीडर्स हैं। दे हैव फ्रेंजियल आर्च मॉडिफाइड दैट स्ट्रेन द प्लैंकटॉन। इनकी जो फ्रेंजियल आर्चेज हैं ये मॉडिफाइड हो गई हैं जो प्लैंकटॉन को फिल्टर करती हैं। द फाइट एंड मोस्ट फियर शार्क्स आर द ग्रेट वाइट शार्क कैराडॉन एंड द मको आइसुरस। एक्सटिंक्ट स्पेसिमेन में हैव रीच लेंथ ऑफ द 10-15 meters और मोर। एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ की तकरीबन जो हमें फॉसिल्स मिले हैं उसमें लेंथ 15 meters या इससे ज़्यादा तक गई है। अब हमने पीछे शार्क्स को पढ़ लिया, अब हमने डिस्कस करना है स्केट्स और रेज को। दे आर स्पेशलाइज फॉर लाइफ ऑन द ओशन फ्लोर। इनकी अब बॉडी इस तरह से स्पेशलाइज है कि इन्होंने ओशन फ्लोर पे रहना है या समंदर की तह में रहना है। दे यूजली इनहेबिट शैलो वाटर या मूमन आपको कम गहरे पानी में मिलेंगी। वेयर दे यूज़ देयर ब्लंट टीथ टू फीड ऑन द इनवर्टिब्रेट्स। देयर मोस्ट ऑब्वियस मॉडिफिकेशन फॉर लाइफ ऑन द ओशन फ्लोर इज़ द लेटरल एक्सपेंशन ऑफ द पेक्टोरल फिन्स इनटू द विंग लाइक अपेंडिजेस। ये देखें पीछे डायग्राम के अंदर,
अब ये स्टिंग रे है, इसका ये देखो नीचे है ओशन।